बच्चों देखो यहाँ तो एक डंपर है। बच्चों ये डंपर कहाँ जा रहा है? चलो देखते हैं बच्चों, ये कहाँ जाएगा डंपर। अरे ये डंपर बच्चों कहाँ आया है? ओहो, ये तो देखो बच्चों ट्रैक्टर की ट्रॉली है। वाह! और देखो बच्चों, अरे बच्चों एक और ट्रॉली ट्रैक्टर की, बहुत अच्छा। और ये देखो बच्चों, ओहो एक और ट्रॉली। और ये देखो बच्चों एक और ट्रॉली। बच्चों देखो कितनी सारी ट्रैक्टर की ट्रॉलियां हैं। लेकिन बच्चों ट्रैक्टर कहाँ है? अरे ट्रैक्टर तो नहीं जुड़ा हुआ। ट्रैक्टर कहाँ है? ओहो, ये क्या बच्चों? अरे ये तो ट्रैक्टर है, लेकिन बच्चों इसको क्या हो गया है? ओहो, देखो बच्चों इसके बड़े बड़े टायर तो यहाँ पर पड़े हुए हैं। और ये देखो, ये बच्चों ट्रैक्टर का ड्राइवर है। चलो ड्राइवर से पूछते हैं बच्चों ट्रैक्टर में क्या हो गया है। अरे अरे ड्राइवर, क्या हो गया है? अरे भाई भाई, मेरा ट्रैक्टर के दोनों टायर खराब हो गए हैं। ओहो, देखो बच्चों दोनों ट्रैक्टर के टायर खराब हो गए हैं बच्चों। अब ये ड्राइवर क्या करेगा? अरे तुम इतनी सारी ट्रॉलियों को लेकर कहाँ जा रहे थे, जरा हमको भी बता दो। अरे भाई मैं तो मिट्टी लेने जा रहा था, रास्ते में अचानक से ट्रैक्टर खराब हो गया। ओहो बच्चों, ट्रैक्टर खराब हो गया रास्ते में ही। अरे अरे, अब तो मिट्टी लेने नहीं जाओगे क्या? अरे भाई कैसे जाओ, ट्रैक्टर तो खराब है। अरे हाँ हाँ, वैसे तो तुम सही कह रहे हो, ट्रैक्टर तो खराब है बच्चों। अब ये इतनी सारी ट्रॉलियों में मिट्टी कैसे लाएंगे बच्चों भर के? चलो हम कुछ करते हैं। बच्चों देखो, हमारे पास हमारा डंपर है। अरे अरे ड्राइवर सुनो। हाँ हाँ भाई बताओ। देखो हमारे पास डंपर है, इस वाले डंपर के पीछे तुम सारी ट्रॉलियों को जोड़ लो और मिट्टी लेकर आ जाएंगे। अरे हाँ हाँ भाई ये ठीक है। चलो चलो, तुम पहले आ जाओ, इस वाले डंपर में बैठ जाओ। और बच्चों मिट्टी भरने के लिए ये देखो यहाँ फावला है। चलो इसको बच्चों हम अपने डंपर में रख लेंगे। बहुत बढ़िया। और देखो बच्चों, इतनी सारी ट्रॉलियों को हम डंपर के बच्चों पीछे बांध लेंगे। चलो बच्चों यहाँ पर इनको बांध लेते हैं। देखो बच्चों, हमने यहाँ पर ट्रॉलियों को बांध लिया है। इस वाले डंपर के पीछे सारी ट्रॉलियों को बांध लिया। बच्चों ये डंपर जाएगा मिट्टी लेने के लिए। चलो चलो डंपर, मिट्टी लेने चलो। चलो चलो, देखो बच्चों सारी ट्रॉलियाँ आ रही हैं साथ में। चलो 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 चलो। रुक जाओ ड्राइवर, ये देखो बच्चों हम तो मिट्टी के ढेर के पास में आ गए हैं। चलो चलो बच्चों, अब सभी ट्रॉलियों में एक एक करके हम बच्चों मिट्टी की लोडिंग करेंगे। पहले बच्चों हम ट्रॉलियों को सीधा कर लेते हैं। ये देखो बच्चों, अब सारी ट्रॉलियों में हम बच्चों मिट्टी भरेंगे। ये देखो इस फावले से। और यहाँ तो बच्चों बहुत सारी मिट्टी है। चलो चलो बच्चों, यहीं से भरना स्टार्ट करते हैं। ये देखो बच्चों, वाह! चलो चलो बच्चों, ट्रॉलियों को भरते हैं। ये देखो बच्चों, हमारी एक ट्रॉली भर गई। बहुत अच्छा। अब बच्चों अगली ट्रॉली का नंबर है। बहुत बढ़िया। देखो बच्चों, हमारी अगली ट्रॉली भरने वाली है। ये देखो बच्चों, हमारी अगली ट्रॉली भी भर गई। अब इस ट्रॉली को भी भरेंगे बच्चों। ये देखो, वाह! भरते जाएंगे बच्चों इसको भी। ये देखो बच्चों, ये ट्रॉली भी मिट्टी से भर गई। अब बच्चों अगली ट्रॉली को भी भरेंगे, यहाँ से मिट्टी ले लेकर। वाह! ये देखो बच्चों, बहुत बढ़िया। और भरेंगे बच्चों। ये देखो बच्चों, सारी ट्रॉलियाँ भर गई मिट्टी से। वाह! अरे अरे ड्राइवर देखो, सारी ट्रॉलियाँ भर गई हैं। हाँ हाँ भाई ठीक है,
चलो बच्चों, हम इस फावड़े को डंपर में रख लेंगे। और बच्चों, हमने सारे ट्रॉलियों को भर लिया मिट्टी से। चलो चलो, अब लेकर चलते हैं। चलो चलो ड्राइवर, चलो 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 चलो। वाह, देखो बच्चों, सारी टोली आ रही हैं धीरे धीरे करके। वाह, देखो बच्चों, सारी टोलियों में मिट्टी भर कर आ गई है डंपर में। वाह, बहुत बढ़िया। तो बच्चों, डंपर लेकर आ गया है सभी ट्रॉलियों को। बच्चों, आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।